has its own music, you know, which is the which binds the film together, you know. And we had the script, but we were also looking out for our music, you know, what is our music going to be for this film, you know. And we were shooting for Prem Ratan Dhan Payo ka, we were directing a song for Salman for Prem Ratan Dhan Payo. Wahan pe, we met Himesh ji, you know, and we did like 7 days of sitting with Himesh sir, and we got all our tracks, and 7 days mein means we finalized all our songs, and we had this, our baseline, agar aap jante ho, uska hai ki love story sealed with a curse, you know. तो जो अब हमें गाना चाहिए था जो कर्स मतलब बद्दुआ पे यू नो एंड फिर हमने एमएस जी से वही कहा एमएस जी नाउ वी हैव टू कंपोज अ सॉन्ग ऑन द द बेस लाइन ऑफ द फिल्म एंड देन ही केम आउट विद सनम तेरी कसम तेरा जाना जैसे कोई बद्दुआ दूर जाओगे तुम मर जाएंगे एंड दैट्स हाउ सनम तेरी कसम का सॉन्ग Every actor would want to be firstly and foremostly loved on the set. And I think the two experts of love have handled me with a lot of love. So I think it's a dream start and it's a love story. So, and it's a story where, you know, where the plot is such that the, it's a very rare story where a girl gets to perform so much. So I think as an actor, as a person and as a girl who'd be fond of love stories, this is a dream set, a dream script, and dream director. Okay, Vinay sir, you know, music always plays a very important role in any Hindi film, you know. And Ramesh Reshamiya are giving the music, Ankit Tiwari, Palak Muchhal, the part of the song which you have spoken about. You know, kitna important ho jata hai music jab hum baat karte hain aur jab hum jis tarah ki story aap bata rahe hain ki bad dua, you know, a love story sealed with a curse. एवरी लॉन्च फिल्म विच हैव गॉट अ बॉय एंड अ गर्ल विच वेदर इट इज़ मैंने प्यार किया वेदर इट इज़ क़यामत से क़यामत तक और टू द रिसेंट आशिकी 2 यू नो जहाँ एक नया लड़का नई लड़की होते हैं वहाँ म्यूजिक एक पोइट्री ऐड करता है टू द नैरेटिव यू नो सो म्यूजिक के बगैर वो एक कहानी बनती नहीं है और कम्प्लीट ही नहीं होती है नो तो उसके लिए म्यूज़िक इज़ इम्पेरेटिव यू नो एंड व्हेन लाइक आई सेड हमने कहा हमारी पिक्चर ट्रेजेडी एंड रोमांट एंड इट्स अ लव स्टोरी नाउ हिमेश सर के अंदर एक व्हाट यू कॉल द मोस्ट रोमांटिक पर्सन इज लिविंग इनसाइड ऑफ हिमेश सर यू नो एंड द रोमांटिक सॉन्ग्स विच ही कम्स आउट विद यू नो एंड जो एक जिसको हम लोग अपने उसमें कहते हैं एक दिल तोड़ किस्म के गाने जो एक ट्रेजेडी में पार्ट ऑफ होते हैं उसके लिए आई थिंक हिमेश सर देयर इज नोबडी एज गुड एज हिमेश सर इन दिस इंडस्ट्री आई थिंक ही जस्ट कंप्लीट्स दैट लव स्टोरी विच वी आर मेकिंग यू नो टेल अस समथिंग अबाउट योर कैरेक्टर इन द फिल्म एज माय डायरेक्टर से दे से दैट आई एम अ टेलर मेड सरू सो सरूज कैरेक्टर इज मी That is why me and Saru were put together in the first place. So the character is of a girl who's very simple, yet she's very ambitious and she's very silently, quietly ambitious. She has this spark in herself, but because she's a very family-oriented girl, so she wouldn't let that spark above her family values and her family. So I think she's a simple girl with a big heart, very kind heart, and I always what do I say about the girl? I always tell when we met Mavra for the first time and we interacted with her and when we finalized her, so everybody said, say something about Saru. So we always say that, what do we say about a girl who's 22 at that time and who's so pretty and who and then people continue to say who. Yes. So we leave it there. Yeah. So people can carry on the who and describe. So a girl who's 22, who's so pretty, what do we say about her? I just know that Saru is a piece of my own heart, written by them, of course. But while playing it, I've never felt so touched by a character that I started to believe that it is me. And you know, when you put a piece of your own heart in front of people, it's odd to get all whatever we're already receiving, all the appreciation and everything.
So Saru is a piece of my heart. Okay, Vinesa, your experience working with two newcomers. I'll tell you what. There is a, when you're working with, we have till now worked with stars. So there is, when you're working with stars, there's a lot of responsibility. And when you're directing a song for Salman, then he's Salman, you know, he's so larger than life. He's such a superstar with so much of a fan base and everything. So you have to keep all that in mind while you're directing him. But when you're directing two newcomers, no, they are actually pure. They are actually, they surprise you at every point, you know. When you say you depict love, or you depict sadness, or you depict angst, you depict heartbreak, everything like surprises you with the emotions that which come on their faces, and the way they interpret your own thoughts, you know. It surprises you, and that's where the joy of working with the newcomers is, you know. That there are no parameters, you're just discovering the whole thing, and everything, they take it beyond the level that you had visualized yourself, you know. Okay, जैसे आपने recently अब थोड़े पहले जिक्र किया कि बहुत सी romantic film आईं, जैसे आशिकी 2, you know. Now you're coming with Sanam Teri Kasam. Musically बहुत important है आपने कहा, और यकीनन लग भी रहा है जितना हमने पलक से और या अंकित से सुना. तो क्या हमें आशिकी 2 की याद दिलाएगा? और how different will be from what we have seen in आशिकी 2? How different will be the, you know, the love angle of the film? Okay. I'll tell you what. There is nothing called recreating anything, you know. Every creative is a fresh creative. You know, when we are doing a creative, we are not carrying a baggage of, yaar, maine Lucky mein Adnan Sami ke saath itna bada hit music diya tha. Abhi main Himesh sir ke saath kaam kar raha hu, to mujhe aisa karna chahiye. To, you know, you don't work with a baggage, you know. Every time you work on a creative, you are with a fresh mind. You're approaching it with a fresh approach, and that's how you deliver it, you know. So Sanam Teri Kasam, I don't know about Aashiqui 2 and all, but Sanam Teri Kasam is pure, generated from Radhika ji and my mind and heart, and with Harsh and Mavra living up to Saru and Inder, I think it's going to be an experience and a lifetime of a film. Mavra, your view, Naseem? I also feel the same about it. I think we are actually going to, I don't want to speak very high of anything at this point of time, but I think the people are going to be absolutely surprised in a very good way. And I really, because the first song is out, and I can already see the feedback coming. I think it's very fresh, and I have not at least seen this kind of love story before. It's very heartfelt. People are going to smile with us and cry with us. So I wouldn't want it to refer it to an Aashiqui 2 or something. It is Sanam Teri Kasam in its own way. And I'll just let that be for a while, till the film comes out and till people say what they have to say. Thank you so much. Thank you, Vanessa. Thank you, Mama. राधिका जी, ये लो, सबसे पहले जानना चाहूंगा कितना चैलेंजिंग रहा और इस फिल्म को बनाना, इस फिल्म की शुरुआत करना, और कैसी फिल्म की शुरुआत हुई सनम तेरी कसम? फिल्म की शुरुआत हुई कि हम लोग इतने गाने करते हैं, सलमान के साथ इतना काम करते हैं, इतने फिल्मों में उनके साथ काम किया है, तो हमें लगा कि इतने गाने किए हैं तो एक न्यू बॉय न्यू गर्ल करना तो बनता ही है. तो बस वहीं से शुरुआत हुई कि एक न्यू बॉय न्यू गर्ल के साथ एक म्यूजिकल बनाएंगे. तो बस सोच आने की देर थी, जैसी सोचा है कहानी लिखी और बन गई सनम तेरी कसम. जितनी आसानी से आप कह रहे हैं कि अभी आसानी से कुछ हो गया बहुत मेहनत की मेहनत होती है. हाँ, पर सब पिक्चरों में मेहनत होती है. तो यस, हम दोनों ने कहानी लिखी है, विनय जी और मैंने, और स्टोरी स्क्रीन प्ले डायलॉग सब खुद किया है. तो यस, इट वॉज अ वेरी लॉन्ग हार्ड टफ प्रोसेस ऑफ राइटिंग. एंड देन इन दोनों बच्चों को ढूंढने के लिए भी हमें बहुत टाइम लग गया, इंदर एंड सरु, हर्ष एंड मावरा. तो बट यू नो, दिस फिल्म इज़ ब्लेस्ड, क्योंकि हम लोगों ने जब ये फिल्म लिखी तो हमने कहा न्यू बॉय न्यू गर्ल को लॉन्च करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है म्यूज़िक उसकी. और उस टाइम को हम प्रेम रतनंदन पायो का एक गाना कर रहे थे, तो हम हिमेश जी को उसी दौरान मिले थे, और हिमेश जी को हमने ये स्क्रिप्ट सुनाई, उन्हें बहुत पसंद आई, और हमें
फिल्म के सारे गाने बनाने के लिए सिर्फ 7 दिन लगे, सिर्फ 7 days. तो जितना आप कह रहे हो उतनी मेहनत नहीं लगी, महेश जी ने बहुत मेहनत की, बट हमें सिर्फ 7 दिन में गाने बन गए, विच इज़ वेरी रेयर क्योंकि हमारी इतनी एक्सपीरियंस है म्यूजिक बिजनेस में विनय जी और मेरी. बट दिस फिल्म जस्ट वेंट लाइक अ ब्रीज, 7 songs 7 days डन आउट. एंड हम ढूंढ रहे थे कौन अंदर है कंदर है, ये मिल गए. इनकी ऑडिशन हमारे पास आई, इतना आउटस्टैंडिंग ऑडिशन होने की, जो आप सीन देखते हो भालू गर्ल कॉफी जो ट्रेलर में चलता है वो एक्चुअली ऑडिशन सीन है, पता है आपको. तो ही वॉज आउटस्टैंडिंग इन दैट सीन एंड मावरा, एंड वी जस्ट फाउंड द बोथ द एक्टर्स, द कंपोजर, द प्रोड्यूसर दीपक जी, एवरीबडी जस्ट केम टुगेदर, द फिल्म जस्ट हैपेंड. How do you think it's a good start, and that your first film that too directed by Radhika ji and Vinay Sapu sir? Did you just say good start? It's an unbelievable start. क्योंकि जहाँ से मैं आता हूँ हम लोग तो सिर्फ टीवी पे ही देखते थे कि लोग लॉन्च हो रहे हैं और लोग पे फिल्म बन रही है और कौन किसकी फैमिली से है, और हम लोग तो यही सब देखते थे और खुश होते थे और सपने लेते थे और बस दैट वॉज ऑल अबाउट इट. बट आई वुड डेफिनेटली से ये मेरी ड्रीम से भी कुछ आगे है. इसमें ज़रूर किसी बहुत बड़ी शक्ति की ताकत है, आई एम श्योर बहुत सारे यूनिवर्स में बहुत सारी एनर्जीज कहीं ना कहीं से हमें ब्लेस कर रही है, मावरा को और मुझे दोनों को, कि हम लोगों को इनके थ्रू ये मिला और इनके अंडर लॉन्च मिला. थोड़ा एम्बेरसिंग है ये कहना, लेकिन मैं ज़रूर बोलूँगा कि मुझे थोड़ा लेट पता चला कि मेरे जो अब्जॉर्बिंग पीरियड के जो डोमिनेटिंग गाने थे, सारे म्यूज़िक वीडियोज़ जितने आप सोच सकते हैं इस समय, जो आपके दिमाग में टॉप 10 जो सॉन्ग्स आएंगे उनमें से 8 इन्होंने डायरेक्ट किए हुए. तो जब ये मुझे पता चला, दुनिया तो दे ऑल आर बिग फैंस एंड दे आर हाउस होल्ड नेम्स, लेकिन जब मुझे पता चला आई वॉज सो ब्लोन अवे. और मुझे बहुत मुश्किल हुई ये विश्वास करने में कि सच में मुझे इनके साथ काम करने का मौका मिला, एंड दैट टू एट दिस लेवल जहाँ पे इंदर एंड सरू द कैरेक्टर्स आई डेफिनेटली बिलीव कि इनके दिल के बहुत करीब के हैं, क्योंकि इन्होंने जिस तरीके से उनको बनाया है, पाला पोसा है, अपने दिमाग में जितना इन्होंने उनको रहने दिया है, वो हमारे लिए बहुत लकी है, क्योंकि हमें इतना लेड कैरेक्टर हमें प्ले करने का मौका मिला. और मैं बहुत डरा हुआ हूँ, मैं बहुत दिल से ही कोशिश करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मुझे दोबारा ऐसा मौका ज़रूर मिले, क्योंकि ऐसा ना हो मुझे डर ऐसे बाकी चीज़ एक्शन में नहीं लगता मुझे डर, लेकिन इन चीज़ों से मुझे बहुत डर लगता है. और मैं इनके ऊपर ऑब्वियसली बोझ तो नहीं बनना चाहूँगा कि मुझे प्लीज़ हर साल एक फिल्म दे दीजिए, लेकिन मैं ज़रूर चाहता हूँ कि ऐसा मेरे साथ बार बार हो, क्योंकि ये इतना लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस है. एंड आई एम श्योर एवरी एक्टर फील्स दिस वे. और इनकी स्पेशलिटी है कि ये एक्टर्स को बहुत अलग वे में प्रेजेंट करते हैं. ओके राधिका जी, यू नो लव स्टोरीज एक ऐसा जॉनर है जो बहुत ज़्यादा लव स्टोरीज बनी है इंडस्ट्री फिल्म हिंदी फिल्म जगत की मैं बात करूँ. कितना चैलेंजिंग रहा कि लव स्टोरी हो लेकिन अलग हो, और वो जब हम आप लिख रहे थे तो क्या जहन में था कि बाकी फिल्मों से जुदा लगे? हाल फिलहाल की मैं बात करूँ, आशिकी 2 थी, उसके बाद और भी कई हीरोपंती है, यू नो टाइगर की लव स्टोरीज मुस्तकिल आती रहती हैं, और उस बात को कितना ध्यान में रखा, किस तरह से लोग कनेक्ट करेंगे? सी, अगर आप ध्यान में ये रखो कि मुझे किसी से अलग करना है, तो आप कभी भी कहानी नहीं बोल सकते और ना कहानी लिख सकते. आप वही कहानी लिख सकते हो जो आपकी दिल से निकल के आती है, आपकी सच्चाई. आई लव यू तो आई लव यू होता है, हज़ारों साल से वही तरीका है बयान करने का. तो इमोशंस वही होते हैं, पर व्हेन एन इंडिविजुअल क्रिएटिव गेट्स डाउन टू राइटिंग और एक्सप्रेसिंग इट, तो वो अपनी एक स्टाइल लेके आता है, एक कलाकारी लेके आता है, और अपने तरीके से जब कहानी बोलता है तो लोगों को टच कर जाती है. पर इमोशंस तो वही होती है. हम दोनों जब बैठने लिखते हैं तो हम कभी नहीं सोचते हैं कि हम दूसरों से अलग हों कुछ. अगर हमारे दिल को छुए तो हम लोग लिख देते हैं, फिर हम होप करते हैं कि पब्लिक को ही वही महसूस होता है. सी, ऑल द टाइम अलग चीज़ें लोगों को अच्छी नहीं लगती हैं, सच्ची चीज़ें लोगों को अच्छी लगती है पब्लिक को. एंड दैट इज़ बीन द अटेम्प्ट विद सनम तेरी कसम, एक बहुत ऑनेस्ट अटेम्प्ट है. एक एक डायलॉग, एक एक थॉट, एक एक इमोशन वो है जो विनय और मेरे को राइटिंग स्टेज पे टच किया है, इनको एक्टिंग स्टेज पे टच किया है, साउंड रिकॉर्डर्स बैठता है, हिमेश जी जब कंपोज करते हैं उनको हर सीन टच किया है. तो दैट वे इट्स बीन अ इनक्रेडिबल जर्नी. तो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, हमने ऐसी कोई कॉन्शियस अटैम्प्ट नहीं की कि हम लोग दूसरों से अलग रहें. हमने एक कॉन्शियस अटैम्प्ट किया कि हम लोग सच्चे रहें अपने क्राफ्ट से, एंड वी होप दैट वी बी सक्सेसफुल. You know, tell us a little bit about the tagline, love story sealed with a curse. Yeah, well, every love story has a conflict. What binds the story? Sometimes it's a warring family. Sometimes it's two people from two different cultures.
समटाइम्स इट्स रिच वर्सेस पुअर, जो एक लव स्टोरी के दायरे होते हैं, पैरामीटर्स होते हैं कॉन्फ्लिक्ट. इस पिक्चर की कॉन्फ्लिक्ट एक कर्स है. अब इससे ज़्यादा मैं बोलना नहीं चाहूँगी, पर यही कर्स इन दोनों को साथ लाती है और इन दोनों को अलग भी करती है और साथ लाती है. तो द बेसिस ऑफ द स्टोरी इज़ अ कर्स विच अराउंड विच द होल फिल्म काइंड ऑफ रिवॉल्व. थोड़ी सी इंडियन माइथोलॉजी से ड्रॉन है एंड थोड़ी सी हमारे थॉट्स हैं, थोड़ी सी मॉडर्न era feeling hai, so that's why it's called love stories. Okay, Radhika ji, you know, promotion always plays a very important role, though you have already promotion always plays yes. a very important role, though you have already worked with Salman Khan in so many films, you know. Would you be interested asking him to be on board for the music launch of the film or for some other event? I would love to ask him to be a part of anything we do, but we always know that we have his blessings for everything, and if he, you know, he's a man who decides what he wants to do and how he wants to do it. So, but unki blessings hamare har kaam mein hamesha rehti hain, wo follow karte hain, hum log jo karte hain. And agar wo hamari music launch pe rahe ya hamari koi bhi choti si cheez pe rahe, to usse badi happiness kisi ko nahi rahegi. He's our mentor, he's our guide, he's the reason we are making movies. And the kids love him, they're big fans like everybody else. He's iconic, he's cult, so in any form, in any way, he's a part of our film, we will be most grateful. This is the last one to both of you. What message do you want to give the audience, why they come and be a part of Sanam Teri Kasam? The same reason I told you, that it's an incredibly honest tale. These are two people that all of you will see bits of yourself in. They are so honest, the characters. Harsh and Mavra as Inder and Saru are so real, ki aapko lagta hai ki aap apne aap ko dekh rahe ho ya kisi को जो जानते हो आपके नेबर को. तो सच्ची कहानी है एंड म्यूज़िक इज़ आउटस्टैंडिंग. हिमेश जी तो हैं ही ग्रेट, उनके गाने ही बहुत अच्छे होते हैं मेलोडिक, बट जो सात गाने उन्होंने इस फिल्म में दिए हैं, जो बॉडी एंड सोल उन्होंने क्रिएट किया है और जो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा गानों का, और फिल्म में जब आप नैरेटिव में देखोगे गानों को, तो वो आई थिंक इट विल बी जस्ट वन इन अ मिलियन. इसके 80 बार जवाब दिए जा चुके हैं, बिकॉज दे हैड ऑलमोस्ट 80 ब्लॉकबस्टर म्यूज़िक वीडियोस. और उसका रीज़न यही है कि ऑडियंस अगर इतनी बार मल्टीपल टाइम्स दे कनेक्ट विद देयर वीडियोस, इसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं इनको गॉड गिफ्ट है कि आपके दिल को छू लेते हैं. तो और अगर आप सोचिए कि इनका ये अगर फेवरेट काम है, या जैसा ये कहते हैं कि इनका वन ऑफ देयर फेवरेट म्यूज़िक, तो आप सोच सकते हैं उसका लेवल क्या होगा. एंड जो हम रिस्पॉन्स अभी देख रहे हैं, जो ट्रेलर चल रहा है, गाने चल रहे हैं, जो लोगों को, जो हमें जानते भी नहीं है, जिनका कोई कनेक्शन नहीं है इससे, वो लोग कनेक्ट हो रहे हैं और वो लोग उनके रोंगटे खड़े हो रहे हैं और उनके दिल से ये आवाज़ निकल रही है. और अगर वो लोग इससे बहुत ज़्यादा वॉर्म्थ फील कर रहे हैं इन गानों से और ट्रेलर से, सो आई थिंक दैट इज़ अ रीज़न दैट ऑडियंस विल गो एंड फील दिस लव स्टोरी, जो इन्होंने इतनी बार उनका दिल छुआ है, इस बार और ज़्यादा गहराई से छुएंगे. Thank you so much. Thank you, man. Thank you, Ashish. Thank you.